Assalamu alaikum everyone. Welcome to ICT class. The first rule to enter the Zoom class and to join me is that you must have to open your cameras, okay? You must have to sit properly just as sitting in your class, okay? And if you want to ask anything, you can raise hand. You can also write messages and you can also nod your heads. You can also raise hand over here so I can see you. And I will unmute you and then I'll ask a question from you. Is that clear to you? Not your answers. Apna sar hila ke mujhe bataye ki samajh aa raha hai ya nahi. Okay, dear? And please, everyone, open your cameras. I want to see everyone. Hurry up. Shabash. Everyone. Abir Usman, hurry up. Open your camera. Raza. Open your camera, Huria, Amar, Musab, everyone open your camera. It's good to see you all again. Hurry up. You're not allowed to just shut your cameras off, okay? You're not allowed to put your cameras off. You must have to open your cameras while you're taking your class. Okay, dear? Nashabar, Abhi, Musab, Muhammad, open your cameras. Okay. Okay. One thing which I also want to point out, is that you must have to enter your name. Your name when you are entering into the When you are joining the group, you must have to enter your name. यहाँ पे मेरे पास RS602LV. I don't know who is he or she. तो आप लोगों ने अपना नाम जरूर mention करना है. जब भी आप लोग meeting join करते हैं, तो आपके पास option आता है वहाँ पर enter your name का. तो must have to enter your correct name. Okay, your full name. Yes, Rukaya Javed. She wants to ask anything. Okay, Rukaya. Yes, Rukaya. Teacher, I am Sarina. Okay, Sarina. Sarina, kindly write your correct name over here. Okay, dear? Whoever you are using, please use your correct name. Is that clear? Okay. Now, let me start it. Everyone know that we are here in the flash. Today I will explain you some major features about flash, and then I will show you how to make animation. Then if you are sitting in the class, be attentive here. Arya? Okay, Abir, your technical problem occurs when you open the camera. But Shabbar, Abir Usman, Muhammad, Tarina, and everyone, please open your cameras. Everyone, Murtaza Haider, open your camera. Hurry up, open your cameras. Anahel is also here. We have now 17 participants. Okay. Fine. 17 is here. Now we should start our lesson. Before starting our lesson, I would like to tell you that in the previous class, I have explained you some tools. I have explained you the main features of Flash window. And today I will share my screen with you and I'll show you how to open it. Okay, one thing. In your book, you have Flash CS3. Okay, this is chapter number 8, Introduction to Flash CS3. But in my PC, I am having Macromedia Flash 8. The procedure is same,
the things are almost same, okay, but there is a difference of version. So if you have flash 8, so it doesn't matter. If you have flash 10, it doesn't matter, okay. Just know how to start work. Is that clear? Just turn your face, show me by just talking your head like this. Aap apna sar yun hila ke mujhe batayenge ki aapko samajh aa raha hai ya nahi. Nahi aa raha to aap nod your head karenge. If you understand, then you do this, okay. I'm looking to you all. Is that clear? Samajh last lecture jo humne padha tha, everyone understand it? Everyone understood it? Okay, and today I'm going to start this. Emma, open your camera. Only Abir is having issue with the camera, but Emma, Ahmed, and Muhammad, I want to see you all. Hurry up. Turn on your cameras. Hurry up. Yes, dear, turn on your camera. Abir, turn on your camera. Muhammad, turn on your camera. Okay. Now I'm sharing my screen and I'll tell you how to open this flash window and what are the important points. Okay, let me share it. Okay, now I hope you can see my screen. Here, I'm starting with this. First of all, we have to click start button. Then we have to press all program. Then over here, because I'm having Micromedia Flash 8, so I'm pressing Macromedia. And when I press Macromedia, I'm again press Micromedia Flash 8. So my screen will appear. We have three portions over here. Open a reset item, create new, and create template. Create from template. Okay, Osama also joined us. Okay, I'm going over create new option and I'm pressing flash document. When I press flash document, you can see that we have this picture. This window will appear on your screen whenever you open. If you open your flash PS3, the procedure is same, and then you open your flash 8, the procedure is same. Okay, do you understand? Okay, now I have explained you about detailed overview of this toolbar. Okay, ye tools aapko maine achhi tarike se samjha diye the, and I hope you understand it. And now today I will explain you about the layers and so many things. Now, first of all, I would like to explain you the menu bar. You all know this is a title bar. It is untitled because we haven't saved any name of here. Okay, we haven't saved our flash document with our name. Agar hum apna flash document apne naam se save karenge, so our name will be visible over here in the portion of untitled. Okay, after that we are having this tab menus. It is called the menu bar. What is menu bar? A menu bar is used to make it easier to access all the different features. We have so many options inside it. When we click file, we have these options. When we click edit, we have these options. When we click view, insert, modify text, command, control, windows, help. So we use menu bar to make it makes a easier way to go for the options. जब भी हमें किसी options पे जाना होता है, we just click on these tab and we can see a list of commands which is visible over here. Is that clear? Then I'm going for the layer. This is the layer. We can change the layer name when we right click on it. Right click over here, we have an option to change the name of the layer. Okay? The layer helps you to organize the artwork. You can draw and edit object one by one without affecting object on and another affecting object. अगर आप जब भी कोई layer में कोई भी object हम किसी भी layer पे बनाते हैं, मैं भी आपको show करूँगी. For example, if I made this oval shape in this layer, okay, इसका जो भी काम होगा वो किसी दूसरी layer पे affect नहीं करेगा. अगर मैं कोई दूसरी layer इसमें add करूँगी, यहाँ से जाके insert layer करूँगी,
और यहाँ पे मैं किसी दूसरी लेयर पे जाकर किसी दूसरी लेयर पे जाके मैं कुछ और बनाती हूँ, तो इसका जो भी वर्क होगा वो इसको अफेक्ट नहीं करेगा, इसका कोई भी वर्क होगा वो इसको अफेक्ट नहीं करेगा. Is that clear to you? Is that clear? Okay. Then come to the timeline. Okay. So ये वाला portion है ना हमारे पास, इसको हम कहते हैं timeline. Okay. This is the timeline where we do all the editing, all the animations over here. ठीक है? यहाँ पे हम अपनी animations करते हैं, layers add करते हैं, frames add करते हैं, ये सब कुछ हमारी timeline पे होता है. ठीक है? Timeline consists of frames and keyframes. ये जो आपकी टाइमलाइन है यहाँ पर, ये आपकी फ्रेम्स और की फ्रेम्स पे डिपेंड करती है. ओके, की फ्रेम्स जो होता है वो इंडिकेट करता है न्यू सिंबल. जब भी कोई न्यू सिंबल आता है आपके आपके लेयर्स पे, स्टेज पे, ये आपका स्टेज होता है. ये जो वाइट एरिया होता है जहाँ पे हम कुछ भी परफॉर्म करते हैं, दिस इज अ प्लेस वेयर ऑल द ऑब्जेक्ट्स आर विजिबल. ओके, यहाँ पे हमारी सारी ऑब्जेक्ट्स विजिबल होती है. यहाँ हम ग्रे लाइन पे भी ड्रॉ कर सकते हैं, लेकिन जब भी हम अपनी फ्लैश मूवी को रन करते हैं, जिसका शॉर्टकट है हमारे पास कंट्रोल एंटर, जब भी हम कंट्रोल एंटर करते हैं तो सिर्फ और सिर्फ वो ऑब्जेक्ट प्रेजेंट होता है उस मूवी फ्लैश मूवी पे, जो कि हमारे इस स्टेज एरिया में बना है. इज इट क्लियर टू यू? आगे समझ पा? ओके, मैं आपको 2 मिनट के लिए अनम्यूट करूंगी ताकि आप लोगों का कोई क्वेश्चन है यहाँ तक का तो आप लोग मुझसे पूछ सके. ओके, 1 मिनट, लेट मी अनम्यूट यू ऑल. मैं अभी इस स्क्रीन को बंद करती हूँ और आप सब लोगों को वापस नॉर्मल वे में लेकर अनम्यूट करती हूँ, ताकि आप लोग कुछ भी पूछना चाहें तो पूछ. ओके, वन बाय वन आप लोग अनम्यूट करें अपने आप को और वन बाय वन क्वेश्चन पूछें. यहाँ तक कुछ समझ नहीं आ रहा हो तो फिर मैं आगे प्रोसीड करूंगी. आपको किस तरीके से फ्रेम्स ऐड करना है, किस तरीके से एनिमेशन ऐड करनी है वो. यस सारीना, आज राबिया एंड सारीना है सब क्वेश्चन. टीचर, मुझे वो लेयर 1 और लेयर 2 समझ नहीं आया. तो लेयर, जब भी हम कोई ऑब्जेक्ट बनाते हैं, लेयर हमारे पास वहाँ प्रेजेंट होती है. Whenever we make any object, it turns into the new layer. So we insert layer करते हैं क्योंकि हम उस पे animation करनी है. तो हम उस layer को नया layer insert करके कोई नया object बनाते हैं. तो जब भी हम first layer पे काम करेंगे, वो second layer पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा उससे. और जब भी हम कोई second layer पे work करेंगे, तो उसका कोई भी effect हमारे first layer पे नहीं आएगा. ठीक है? That's why we make different layers. Is that clear? Yes, Hasan Hashmi, Ashmi. Yes, teacher. एक चीज पूछना है कि ये जो है फ्लैश जैसे प्रोफेशनल होता है, क्या इसे किस लिए इस्तेमाल करा जाता है? क्या ये कोई एनिमेशन या कोई टेक्स्ट चीज में इस्तेमाल? आज मैं आपको बेसिक एनिमेशन भी सिखाऊंगी, तो पहले आप ये चीज समझ लीजिए कि उसकी स्क्रीन में जो टाइमलाइन होती है वो क्या होती है. व्हाट इज लेयर, व्हाट इज फ्रेम, वेयर इज द स्टेज एरिया, व्हाट इज प्रॉपर्टी एंड स्ट्रक्चर. ये सब चीजें जब हम समझ जाएंगे, देन आई विल टेल यू हाउ टू मेक अ बेसिक एनिमेशन. ओके डियर? ओके टीचर. Okay. Yes. Any question, dear? Sarina, no. You want to ask anything more? So okay, just press the lower hand. So आपका हाथ जो raise हुआ है वो खत्म हो जाएगा. Press lower hand बेटा. जहाँ से आपने raise hand किया है ना, वहीं से आप lower hand करेंगे तो आपका हाथ आपका raise हो जाएगा. Okay. Somebody joined us. I think Asra joined us. And again, Oppo A71. I always tell you, whenever you enter into the room, you must have to enter with your name. Okay, dear. आप लोग बड़े बच्चे हैं, yes. आप लोग अपने नेम एंटर करके आए, क्योंकि बाकी छोटे बच्चों को पहले से एंटर करते हैं. तो आई नो यू ऑल कैन एंटर बाय योरसेल्फ. ओके, लेट मी प्रोसीड. आई एम म्यूटिंग यू ऑल अगेन. ओके, नाउ अगेन बैक टू द स्क्रीन. अगेन आई एम ओपनिंग योर माइक्रोमीडिया फ्लैश. सो फर्स्ट स्टार्ट बटन. Then all program, we can also have 1 minute. We can also have a shortcut in the desktop as well. I'm having desktop shortcut of Macromedia, but I want to show it because if you don't have any shortcut on the window, desktop window, so you can always go and open it. Okay, fine. All program and Macromedia and Macromedia Flash.
जैसे ही हमारा ये मैक्रोमीडिया फ्लैश ओपन होता है, हम यहाँ पे जाके फ्लैश डॉक्यूमेंट को क्लियर करते हैं, then we can see our new page of flash micromedia. Okay, you all know we have selection tools. मैं आपको ये अच्छी तरीके से पिछली क्लासेस में और हमारी जो हमारी वीडियो आपसे मैंने शेयर की थी उसमें भी एक्सप्लेन किया है. What are these tools? These are the ply, these are the lasso tool. ये आपका selection tools आ गए, ये आपके coloring tools आ गए, ठीक है, ये सब आपको मैं एक्सप्लेन कर चुकी हूँ. Okay. हम आपको बता चुके थे स्टेज पर. आई विल टेल यू दैट स्टेज इज अ एरिया वेयर यू कैन प्लेस एनी ऑब्जेक्ट, वेयर यू कैन वर्क. ओके, फाइन. नाउ आफ्टर दैट आई वुड लाइक टू एक्सप्लेन यू दैट हाउ टू स्टार्ट एनिमेशन, हाउ टू मेक एन ऑब्जेक्ट ओवर हियर. वी हैव अ बेसिक टूल लाइक ओवल हुआ है, ठीक है, हमने ये ओवल उठाया और अपने स्टेज पर ड्रैग करके यहाँ बना लिया. अच्छा, एक चीज मैं बताना चाहूंगी, जो भी चीज हम यहाँ पे बनाएंगे ना, ये प्रॉपर्टी इंस्पेक्टर इट शोज ऑल द थिंग्स. अगर हमें इसकी इसकी इसको सॉलिड करके इसको कोई भी चेंजेस करनी है कुछ भी, कि जो आउटलाइन होती है, ठीक है, दिस इज अवर आउटलाइन, ठीक है, ये जो हमारी इसकी आउटलाइन आ रही है इसको विजिबल करने के लिए फिर कलर चेंज करना है. वी कैन गो टू प्रॉपर्टी इंस्पेक्टर एंड वी कैन चेंज द कलर ऑफ इट. इफ यू वांट टू चेंज द कलर इनसाइड we can also go for this, but before it we have to select it. हमने इसको select करा इस वाले selection से, ठीक है, selection tool V के साथ, इसका shortcut V भी होता है. हमने V करके select करा और फिर हम जाके इसमें जो भी changes करना चाहेंगे चाहे तो property inspector से करें. जैसे हमने इसका inside color change किया तो देखिए आपका inside color change हो गया और जो ये हमारे पास heading है, इसका जो border है, इसका जो border आ रहा है वो हमारे पास यहाँ पर black color से आ रहा है. अगर हम चाहें तो उसको ब्लू भी कर सकते हैं, बट बिफोर दिस वी हैव टू सेलेक्ट इट. ओके, इसको हमने सेलेक्ट करा और बस हम वहाँ जाके, फॉर एग्जांपल इसका कलर मैं विजिबल करने के लिए पर्पल कर रही हूँ, तो यू कैन सी दिस पर्पल कलर हो गया, ठीक है. अगर हम इसको सेलेक्ट करके इसको तो किसी और में चेंज करेंगे, ये देखिए आपके पास ये डिफरेंट हो गया थोड़ा सा. ये जो आउटलाइन है ये हमने यहाँ पर जाके चेंज करी है. अगेन हम इसकी आउटलाइन को क्लिक करेंगे, यहाँ पर जाएंगे, अगर हमें कोई और स्टाइल चूज करना है तो हम कोई और स्टाइल भी चूज कर सकते हैं, ठीक है. आगे बात समझ आई यहाँ पे हम किस तरीके से इसकी आउटलाइन चेंज कर रहे हैं. प्रॉपर्टी इंस्पेक्टर में हम कुछ भी सेलेक्ट करते हैं, उसकी जितनी भी प्रॉपर्टीज होती है वो हमारे प्रॉपर्टी इंस्पेक्टर एरिया में, यानी डाउन साइड पे यहाँ पे हमारे पास आ रही होती है. इस वक्त हमने सेलेक्ट किया हुआ है इसका बॉर्डर, जो कि हमारे एक ओवल का बॉर्डर है. जब हम इस बॉर्डर को क्लिक करेंगे, हम यहाँ पे जाके सेटिंग्स में प्रॉपर्टी इंस्पेक्टर में इसकी लाइन, अगर हमें हेयर लाइन करनी है हेयर लाइन कर देंगे. इफ यू वांट द सॉलिड तो वी प्रेस द सॉलिड वन, वी कैन चेंज द कलर. इफ आई वांट द ब्लू कलर ओवर हियर तो आई कैन आल्सो चेंज द कलर. बट इफ आई वांट टू चेंज द इनसाइड कलर आई मस्ट हैव टू फर्स्ट टेक इनसाइड द ओवल लाइक दिस एंड देन आई कैन गो एंड चेंज द कलर ऑफ दैट ओवल. यहाँ तक समझ आ गई बात? Is that clear to everyone? Just show me your face by just moving your head. I can understand it whether you have understand or not. Rabia, do you understand here? Ahmed Ali, do you understand? Sarina, I want to see your face here. Open your camera. Do you understand? Do you understand it? यहाँ तक समझ आया सबके? Rabia, do you understand, beta? Okay. Asra, do you understand? Iba, Manahil, Abhiya Wakar, yahan tak baat samajh aaiye? Can I proceed? Okay, dear. Yes, from boys. Hasan Hashmi, do you understand? Hasan Hashmi, Arham, Shabbar, Shabbar, any question, dear? Usama? Yes, Musab, Amar, any question till yet? No? Murtaza, I haven't seen you. Muhammad, I want to see you. Abir and Muhammad Raza. Muhammad Raza, aapne abhi apna camera kiya tha, on kiya tha, okay, Abir, thank you so much for showing your thumb. And Murtaza and Muhammad, please apne cameras on kare, I want to see you all. Just, you all have to sit like your present class, okay? जब हम क्लास में बैठते थे आप सबका फेस मौजूद होता था ना वहाँ पर,
इसी तरीके से मैं आप सबको यहाँ देखना चाहती हूँ, उरिया एवरी वन, रजा अभी मोहम्मद, आई वांट टू सी यू एवरी वन, हरिया, ओके. नाउ दिस इज अवर ऑब्जेक्ट वन, ओके, ये हमारी ऑब्जेक्ट वन है. यहाँ पे हमारा आ गया फ्रेम वन, दिस इज अवर फ्रेम, ठीक है, ये हमारा फ्रेम वन है. यहाँ पर हम क्या करेंगे, सिंपल एनिमेशन है आपकी. इफ आई वॉन्ट टू चेंज द कलर, आई जस्ट आई हैव सेलेक्टेड इट, आई जस्ट प्रेस इट एंड देन आई एम गोइंग फॉर द ग्रेडियंट कलर. लुक एट माई विंडो, आई एम प्रेसिंग दिस वन एंड आई एम गोइंग फॉर द ग्रेडियंट कलर ग्रे. व्हेन आई प्रेस द ग्रे ग्रेडियंट कलर, इट टर्न्स इनटू ग्रे ग्रेडियंट कलर, इट अपीयर्स फ्रॉम दिस सेक्शन. फिल कलर में जाकर यहाँ पे हमने इसे क्लिक किया है और सबसे डाउन साइड पर ग्रेडियंट कलर है, यहाँ पे हमने इस वाले ग्रेडियंट कलर को क्लिक कर दिया. ओके, टू ऐड एनी फ्रेम, द शॉर्टकट की टू ऐड एनी फ्रेम इज F6. व्हेन वी प्रेस F6 बाय आवर कंप्यूटर कीबोर्ड, सो द नेक्स्ट लेयर विल अपीयर. ओके, जैसे हमारी नेक्स्ट लेयर अपीयर हुई है, हमने यहाँ पे अगेन क्लिक करा है सिलेक्शन पे और यहाँ पे जाके हमने नेक्स्ट ग्रेडियंट कलर दैट इज रेड, मैंने इसको टर्न कर दिया. ठीक है, इसके बाद अगेन आई एम एडिंग F6. जैसे मैं F6 प्रेस करूंगी, हमारे पास एक और फ्रेम आ गया और उस फ्रेम पे मैंने जाके नेक्स्ट ग्रेडियंट कलर क्लिक किया है, दैट इज ग्रीन. ओके, देन आई एम अगेन प्रेसिंग F6 फॉर अनदर लेयर, अनदर फ्रेम. ओके, अगर फ्रेम नेक्स्ट फ्रेम के लिए हम दोबारा इसको क्लिक करेंगे एंड देन आई जस्ट सेलेक्ट इट, I just have to select it first. Okay, हमने फ्रेम पे रखा हुआ है इधर और इसके बाद हमने नेक्स्ट फ्रेम पे जब क्लिक करा है, इधर सेलेक्ट करके इधर जाकर हमने ग्रेडियंट कलर ग्रीन चूज कर चुके थे, आई थिंक. ओके, वी आर गोइंग फॉर ब्लू वन. ओके, देन द ब्लू, आई एम अगेन प्रेसिंग F6 एंड आई एम गोइंग टू यूज दिस वन कलर. ओके, अगेन F6 एंड नेक्स्ट फ्रेम पे भी हम जाके ये कलर सेलेक्ट करें. ठीक है, इसके बाद ये करने के बाद हमें देखना है कि हमारे जो सारे फ्रेम्स बने हैं हाउ इट रन्स. तो वी जस्ट हैव टू प्रेस कंट्रोल एंड एंटर, कंट्रोल एंटर क्लिक करते ही ये देखिए हमारी एनिमेशन आ गई. कैन यू सी दिस एनिमेशन, जैसे हमने इसे क्लिक किया दिस एनिमेशन विल ऑफर. ठीक है, इसको आप बड़ा करके स्क्रीन पे देखना चाहें, यू कैन मैक्सिमाइज इट. ओके, यू कैन आल्सो मिनिमाइज इट बाय यूजिंग दिस. कैन यू सी दिस एनिमेशन एवरीवन, जस्ट शो मी व्हाई योर हेड्स, दोबारा करके दिखाओ. ओके, आई एम अगेन मेकिंग इट. ग्रेडियंट कलर यूज करने का मकसद ये था कि थोड़ा खूबसूरत लुक आए. ओके, मैं आपको दोबारा करके दिखाती हूँ. हम जाते हैं यहाँ पे दोबारा न्यू फाइल खोलते हैं और न्यू डॉक्यूमेंट खोलकर दोबारा से करते हैं. नाउ दिस टाइम आई एम नॉट गोइंग फॉर मेकिंग द ओवल टूल, आई एम यूजिंग दिस रेक्टेंगल टूल. एंड यू नो वी हैव ऑप्शन ऑफ मेकिंग मोर देन अ रेक्टेंगल टूल ओवर हियर. व्हेन वी क्लिक ओवर हियर वी हैव ऑप्शन ऑफ मेकिंग इट. चले, रेक्टेंगल टूल, ये हमने रेक्टेंगल टूल यूज किया. ठीक है, और यहाँ पे हमारे पास ग्रेडियंट कलर ये वाला टूल हुआ हुआ था. सबसे पहले मैं जाकर यहाँ पर स्ट्रोक कलर चेंज करूंगी. सबसे पहले मुझे इसके लिए सेलेक्ट करना पड़ेगा. ओके, मैंने सेलेक्ट दिस वन, यहाँ पर जाके प्रॉपर्टी इंस्पेक्टर पे जाकर मैंने इसका कलर चेंज करना है एंड आई गो फॉर ग्रे, डार्क ग्रे. ओके, देन आई एम सेलेक्टिंग द इनसाइड वन एंड इन फ्रेम वन आई एम गोइंग टू सेलेक्ट, फॉर एग्जाम्पल हम यहाँ पे इसको सेलेक्ट कर रहे हैं इसी वाले कलर में. देन प्रेसिंग F6 फॉर द नेक्स्ट लेयर एंड आई एम गोइंग फॉर सेलेक्शन ऑफ अनदर कलर दैट इज ग्रीन. ठीक है, फिर हमने F6 प्रेस किया और यहाँ जाके दोबारा इसके ग्रेडियंट कलर्स में ही हम कोई और कलर चूज कर रहे हैं, जैसे हम ब्लू कर लेते हैं. ठीक है, अगेन F6 एंड यहाँ पे ग्रेडियंट कलर पर जाकर ओके, टू पार्टिसिपेंट रेज हैंड, आई एम जस्ट कमिंग टू यू डियर, जरा सा मुझे स्क्रीन को एड करने दें. अगेन आई एम प्रेसिंग दिस वन हियर. ठीक है, और फिर F6 प्रेस करके जस्ट गो एंड सेलेक्ट दिस ग्रे कलर. ओके,
now I would like to show you the Flash movie. You can see this. Okay. Okay. Before unmuting you all and asking the question, I would like to show you how to save your document. Okay. This is also our topic, and how to save your Flash document. That is so simple. If I want to save my Flash document, I will go for the Flash file menu. फाइल मेन्यू पे जाकर यहाँ पे सेव एज ऑप्शन क्लिक करेंगे. हमसे पूछेगा वेयर यू वांट टू सेव इट. सो आई एम सेलेक्टिंग डेस्कटॉप एंड आई एम सेलेक्टिंग दिस इज दिस फ्लैश एंड आई एम दिस ग्रीन नेमिंग इट फ्लैश 1 के नाम से. ठीक है, फ्लैश 1 के नाम से मैं इसको सेव कर दूं. ठीक है, एंड देन आई एम जस्ट सेव चेंजेस एंड टाइटल नो. ठीक है, यहाँ पे हमने इसको ये कर दिया. अब देखिए यहाँ पे हमारे पास फ्लैश 1 आ गया. देन वी प्रेस इट. ये वाली हमारे पास जो हमने सेव की थी, दिस विंडो विल अपीयर. ठीक है, जैसे ही ये विंडो आई हमारे पास, अभी एक चीज आपको और आई वुड लाइक टू मेंशन यू वन थिंग मोर. व्हेन वी ओपन इट, ठीक है, जब भी हम इसको रन करेंगे ना, तो हमारे पास फ्लैश मैक्रोमीडिया का एक और ऑप्शन खुल जाएगा. ठीक है, इसके लिए हमें यहाँ पर पहले एक फोल्डर बनाना पड़ेगा न्यू फोल्डर के नाम से फ्लैश. ओके, और ये वाली जो हमारे पास स्क्रीन है ये मैं इसके अंदर भेज दूंगी, लेकिन ये तब तक नहीं आएगी. ओके, तब तक हम इस फ्लैश विंडो को बंद नहीं करेंगे. नाउ इट इज ओवर हियर. ठीक है, नाउ यू कैन सी सिंगल फ्लैश फाइल व्हिच इज इसकी जो हमारे पास एक्सटेंशन है वो है .fla. FLA के नाम से ये सेव होगी हमारे पास. जब हम इसको ओपन करेंगे, वी कैन सी this saved document which we have made. ये object जो हमने बना के save किया था, we can see this, okay? And when we press control enter, जैसे हमारे पास ये वाली animated movie आ जाएगी, flash की जो कि हमने animate किया था, तो जब हम अपनी इस वाले window पे जाएंगे, ये देखिए, flash movie का एक और folder आपके पास automatically यहाँ पर visible हो जाएगा. Is it clear to you? अब जब भी हम इसको क्रॉस करेंगे और डबल क्लिक करेंगे, तो हम यहाँ दो फ्लैश मूवी, एक फ्लैश मूवी देख सकेंगे और एक फ्लैश डॉक्यूमेंट देख सकेंगे. इफ यू वांट टू मेक एनी चेंजेस इन दिस फ्लैश डॉक्यूमेंट, वी कैन चेंज. इसको क्रॉस करेंगे और यहाँ पे अगर हमें किसी फ्रेम पे कोई भी चीज चेंज करनी है, यहाँ पर जाके मैं, फॉर एग्जाम्पल, इफ आई वॉन्ट टू चेंज दिस एज अनदर ग्रीन कलर एंड इफ आई वॉन्ट टू चेंज दिस विद एनी ऑफ दैट कलर, ग्रे कर दिया मैंने इसको, और फिर हम इसको रन करते हैं, तो फिर वी कैन सी दिस चेंजेस. इज दैट क्लियर टू यू ऑल? ओके, दिस इज आवर टॉपिक व्हिच वी हैव टू कवर टुडे, हाउ टू मेक बेसिक एनिमेशन ओवर हियर. व्हाट इज लेयर, व्हाट इज फ्रेम, हाउ वी ऐड फ्रेम्स ओवर हियर. हम यहाँ पे फ्रेम F6 से ऐड करते हैं. इसकी अगर हमें इसकी एनिमेटेड मूवी जो हमने बनाई है, हम कंट्रोल के साथ एंटर प्रेस करके we can see this, and how to select, how to change the border, yes, I can say the border by the property inspector. ठीक है, इसका कलर चेंज करके हम देख सकते हैं, लेकिन visible है हमारे पास. So I press this one color, you can see the outline with this. Okay, after that I am stop sharing my screen and I would like to answer your questions. I am just unmuting you all. You all can unmute yourself and ask the question. जी बेटा. टीचर मुझे आपसे ये पूछना था कि जो X6 है वो जरूरी है हमें दबाना जब हमें कलर चेंज करना होगा स्क्वायर का? दिस इज स्क्वायर. कलर चेंज करने के लिए X6 नहीं दबा रहे बेटा, यू आर एडिंग योर फ्रेम. जैसे हम F6 दबाते हैं, यू कैन सी दैट जो फ्रेम की जो लाइन है, इट विल ऐड अनदर फ्रेम. यू कैन आल्सो राइट क्लिक ऑन द, वन मिनट, यू कैन आल्सो इंसर्ट फ्रेम बाय राइट क्लिक, और वहां पे इंसर्ट फ्रेम का ऑप्शन आता है, वहां से भी आप इसको ऐड कर सकते हैं, लेकिन F6 इज अ शॉर्टकट की टू ऐड. ओके, यस टीचर, आई हैव अ क्वेश्चन आल्सो दैट कैन वी चेंज द शेप ऑन on the property inspector, can we also change the shape of the shape feature? Also change the shape of the of selected object in the property inspector. Property inspector पे आपके पास option होते हैं, उसमें आप color,
आईज, उसके जितने बॉर्डर्स हैं, एवरीथिंग यू कैन चेंज. व्हेनेवर यू सेलेक्ट एनी ऑफ द ऑब्जेक्ट, यू कैन डू चेंजेस इन द प्रॉपर्टीज फैक्टर एंड यू कैन ऑल्सो चेंज हमारे पास साइड का जो ऑप्शन होता है वो भी. अच्छा एक और चीज, फ्लैश विंडो पे आपकी जो राइट साइड पे एक यूं करके स्ट्रेट सा एक बॉर्डर सा आ रहा होता है, एक बॉक्स सा बना हुआ होता है, वो आपका लाइब्रेरी कहलाता है. ओके, इन दैट लाइब्रेरी यू कैन ऐड एनीथिंग व्हिच यू वर्क ऑन द स्टेज, इट ऑलवेज प्रेजेंट एंड इट ऑलवेज रिकॉर्डेड ऑन द लाइब्रेरी सेक्शन व्हिच इज ऑन द राइट साइड ऑफ योर फ्लैश विंडो. ओके टीचर, जो हमें कलर चेंज करने होते हैं, जैसे मुझे ग्रेडियंट करना है, तो वो प्रॉपर्टीज में आता है ना? प्रॉपर्टीज फैक्टर में भी आ सकता है, और आपके पास जो हमारे पास टूल्स है ना, ऑप्शंस, उनमें भी आ सकते हैं टूल्स ऑप्शन. व्हेन यू सी द टूल्स ऑप्शन, उसके अंदर जो कलर्स के चेंजेस के ऑप्शन आ रहे हैं, वहां से जाके भी आप इसको चेंज कर सकते हैं. इज दैट क्लियर? क्वेश्चन टेल मी, या अभी तक की जो एनिमेशन आपको सिखाई गई है वहां तक के लिए कोई क्वेश्चन? राबिया, do you have any confusion? Moment. Understand what I have done? Okay, your work, your assignment is that you must have to practice it at home, how to make animation. आप कोई सा भी shape खुद से भी बना सकते हैं. Teacher, इसकी CD मिलती है? Yes, इसकी CD भी मिलती है. आप net से भी इसको download कर सकते हैं. Okay. Miss software नहीं है इसका. फ्लैश का ये 37.